देखिए गाइस वीडियो लास्ट तक। भाई क्या आ गया है भाई, दुकान पे आके देखिए भाई। 20 का बिस्किट देना। ठीक है भैया, अभी देते हैं। दे दे भाई 20 का बिस्कुट। भैया मेरे पास 2 नोट है, कौन सा 500 का और कौन सा 20 का है? बेटा मन में लड्डू फूटा। देखिए भाई इसको उल्लू बनाएगा भाई। ठीक है भैया, मुझे खुलने की बहुत जरूरत थी। ये रहा 500 का नोट, 20 रुपया काट के मुझे 480 रुपया वापस कर दीजिए। कर दे भाई कर दे, बहुत उल्लू बना रहा है भाई, देखना फंस गया। फंस गया भाई ये।